दोस्तों, ये भाई सब केक बनाने का काम करता है और तरह तरह का केक बनाकर यूट्यूब पर वीडियो बनाकर भी अपलोड करते हैं। लेकिन आज इस भाई के छोटा बेटा का बर्थडे होता है और उस भाई के बेटा ने अपने पापा से अपने बर्थडे पर डॉलर वाला केक बनवाने के लिए जिद करने लगते हैं। और इस भाई ने अपने बेटा को डॉलर वाले केक बनाने से मना करता तो वो रोने लगते हैं। लेकिन तभी इस भाई ने अपने छोटे बेटे को सरप्राइज देने के लिए चुपके से डॉलर वाले केक बनाने लगते हैं। तो देख रहे हो भाई, इस भाई ने अपने छोटे बेटे को खुश करने के लिए डॉलर वाले केक बनाने के लिए कितना ज्यादा मेहनत कर रहे होते हैं। और डॉलर वाले केक बनाने में तो इस भाई को लगभग 6 घंटे लग जाते हैं। लेकिन आप लोगों को तो वीडियो को लाइक करने में, चैनल को सब्सक्राइब करने में 1 मिनट भी नहीं लगेगा। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और डॉलर वाले केक बनाना तो इस भाई को काफी ज्यादा कठिन लगता है, क्योंकि ऐसा केक इस भाई ने कभी भी नहीं बनाए होते हैं। तो तब तक भाई डॉलर वाला केक बना के तैयार कर रहा होता, तब तक आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो फाइनली दोस्तों, इस भाई ने 6 घंटा मेहनत करने के बाद डॉलर वाला केक बना के तैयार कर देता है, जो कि देखने में तो डॉलर वाला केक कमाल का लग रहे होते हैं। और इस भाई का बेटा तो इस केक को देखकर खुशी से उछलने लगते हैं। मतलब गजब यार।